क्या आपको पता है जापान पूरी दुनिया में इकलौता ऐसा देश है जो रिच भी है और हेल्दी भी, और इसका रीजन वहाँ की इकोनॉमी नहीं बल्कि वहाँ का स्कूल सिस्टम है। जापान में हर बच्चा 5 साल की उम्र से पैदल चल के स्कूल जाता है। हर स्कूल में सर्टिफाइड न्यूट्रिशनिस्ट होता है। वहाँ पैक्ड लंचेस और प्रोसेस्ड फूड अलाउड नहीं है। डेली सुबह डिसाइड होता है बच्चे को किस टाइप की न्यूट्रिशन की नीड है, और डेली वहाँ पे फ्रेशली खाना प्रिपेयर होता है। एज अ रिजल्ट किसी भी जापानीज स्कूल में चले जाइए, वहां बच्चे से पूछेंगे आपका फेवरेट फूड क्या है, तो बच्चा बर्गर पिज्जा ये आंसर नहीं देगा, बल्कि राइस ब्रोकली ये आंसर सुनने को मिलेगा। जापान की सिंपल फिलॉसफी है कि एक हेल्दी बच्चा ही आगे जाके एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बनेगा। वहीं अगर हम इंडिया की बात करें तो चाइल्डहुड ओबेसिटी में इंडिया सेकंड नंबर पे स्टैंड करता है, जहां पर खाने में कैलोरीज बहुत ज्यादा है और न्यूट्रिशंस बहुत कम।